नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल वी कैन लर्न में। दोस्तों मैं आज फिर से प्रीवियस ईयर का अगला क्वेश्चन, अगला टेस्ट लेके आया हूँ। दोस्तों जो भी लोग हमारे चैनल पर नए हैं वे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, फिर उसके बाद बेल आइकन दबा दें, जिससे कि हमारा आने वाला नया वीडियो आप तक नोटिफिकेशन में सबसे पहले पहुँचे और आप वीडियो का सबसे पहले लाभ उठा सकें। तो दोस्तों ज़्यादा देर ना करते हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। दोस्तों 4 ऑप्शन दिए गए हैं, आप अपने माइंड में क्लिक कर लीजिए। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन है? विश्व का सबसे बड़ा द्वीप दोस्तों यहाँ पे ग्रीनलैंड है। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों हम। क्षेत्रफल के दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है। दोस्तों क्षेत्रफल के दृष्टि से जो सबसे छोटा राज्य है दोस्तों वह है सिक्किम। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। भारत का स्विट्जरलैंड किसे कहा जाता है दोस्तों? तो आप सबको पता होगा, ये है कश्मीर। अगला क्वेश्चन दोस्तों। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन है? प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी दोस्तों गोदावरी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। भारत की सबसे बड़ी ताजे जल की झील है। दोस्तों ये ऑप्शन बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ये कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है दोस्तों, तो आप अपने माइंड में क्लिक करिए। मैं क्लियर कर रहा हूँ दोस्तों। यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन होगा वह होगा भारत की सबसे बड़ी ताजे जल की झील है दोस्तों, वुलर झील है। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं। भारत का सबसे बड़ा कृत्रिम झील कौन है? दोस्तों आपको ऑप्शन से ही दिख रहा होगा कि इसमें से कौन हो सकता है। कृत्रिम झील जो है दोस्तों ए है गोविंद बल्लभ पंत सागर झील। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। विश्व की सबसे लंबी नदी कौन है? विश्व की सबसे लंबी नदी दोस्तों आपको पता होगा बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये बहुत क्वेश्चन पूछा जा चुका है, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर का ही पेपर है दोस्तों, हर एग्जाम में लगभग ये पूछा जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे नील नदी। अगला क्वेश्चन दोस्तों। विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन है? विश्व का सबसे बड़ा महासागर दोस्तों ये है प्रशांत महासागर। अगला क्वेश्चन दोस्तों हम लेते हैं। 1000 हाथियों की भूमि किसे कहा जाता है दोस्तों? 1000 हाथियों का भूमि जो है दोस्तों उसे लाओस को कहा जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन लेते हैं। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन है? विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप दोस्तों ये है माजुली। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों। पिरामिड का देश किसे कहा जाता है? दोस्तों आपको पता है पिरामिड का देश किसे कहा जाता है? पिरामिड के देश दोस्तों मिस्रवासी होते हैं, वहाँ मिस्र में होता है दोस्तों, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा मिस्र डी। सोया प्रदेश के नाम से किसे जाना जाता है दोस्तों? हमारे यहाँ सोयाबीन सबसे ज़्यादा कहाँ होती है दोस्तों? सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में होती है दोस्तों, इसलिए इसे सोया प्रदेश ही कहा जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं, ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन दोस्तों। विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन है दोस्तों? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्त। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन होगा वह होगा ऑप्शन बी सहारा का रेगिस्तान। अगला क्वेश्चन है दोस्तों। विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन है दोस्तों? तो विश्व का सबसे छोटा महासागर दोस्तों आर्कटिक महासागर है दोस्तों। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं। भारत में सबसे लंबी तट रेखा वाला राज्य कौन सा है दोस्तों? तो यहाँ पे सबसे लंबी तट रेखा वाला राज्य जो है दोस्तों वह है गुजरात। अगला क्वेश्चन दोस्तों। बुलंद दरवाज़ा कहाँ स्थित है दोस्तों? या बुलंद दरवाज़ा जो है फतेहपुर सीकरी में स्थित है दोस्तों, इसलिए ऑप्शन हमारा जो हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे हम ऑप्शन दे रहे हैं, ऑप्शन 4 है दोस्तों। यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन होगा फतेहपुर सीकरी। अगला क्वेश्चन दोस्तों। जनसंख्या के दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? दोस्तों जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है दोस्तों? तो हमारा जो सबसे छोटा राज्य जनसंख्या की दृष्टि से है दोस्तों वह है सिक्किम। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों। भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन है? भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन है दोस्तों? यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन है K2 गाडविन ऑस्टिन है दोस्तों। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं। भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है दोस्तों? भारत का सबसे लंबा बांध दोस्तों यहाँ पे आपको समझ में आ रहा होगा दोस्तों, ऑप्शन बी हो जाएगा हीराकुंड बांध दोस्तों। अगला क्वेश्चन लेते हैं। चीन का शोक किस नदी को कहा जाता है दोस्तों? चीन का शोक जो है वह होंगहो नदी को कहा जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं 21 नंबर। ये टेस्ट है दोस्तों, इसलिए मैं जल्दी जल्दी करा रहा हूँ ताकि आपका जो है क्वेश्चन जो है बहुत जल्दी से और ज़्यादा क्वेश्चन आपको मैं दे पाऊँ दोस्तों, और आप ज़्यादा क्वेश्चन तैयार कर सके दोस्तों, इसलिए मैं ज़्यादा टाइम ना लेते हुए
इसलिए टेस्ट को मैं जल्दी जल्दी बता रहा हूँ दोस्तों, ताकि आपके माइंड में ये फीड हो जाए, क्योंकि ग्रुप डी का एग्ज़ाम चल रहा है दोस्तों। ये आपके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है दोस्तों, इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप इसमें सिलेक्ट हो जाएँ। और दोस्तों इस बार वैकेंसी बढ़ गई है और 1,10,000 कुछ वैकेंसी हो गई है दोस्तों, इसलिए आपकी मौका ना छूटे दोस्तों, आपको सिलेक्ट होना है। इसलिए मैं टेस्ट को तेज़ी से दोस्तों और हर रोज़ एक टेस्ट दूंगा दोस्तों, जिससे कि आपका सिलेक्शन हो जाए दोस्तों। अब पढ़ते हैं क्वेश्चन दोस्तों। भारत का मानचेस्टर किसे कहा जाता है दोस्तों? भारत का मानचेस्टर अहमदाबाद को कहा जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं, सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन है दोस्तों? सबसे बड़ा प्रायद्वीप जो है दोस्तों वह है अरब प्रायद्वीप। ऑप्शन दिया था दोस्तों ग्रीनलैंड, इंडोनेशिया, मलेशिया, इनमें से कोई नहीं है दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन डी होगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, एशिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन है दोस्तों? एशिया का पूछ रहा है, विश्व का नहीं पूछ रहा है दोस्तों। विश्व का सहारा है दोस्तों, भारत का जो है वह थार है, और एशिया का जो है दोस्तों वह है गोबी, ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा डेल्टा कौन है दोस्तों? भारत का सबसे बड़ा डेल्टा दोस्तों यहाँ पे सुंदरवन है। और जो है दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं, यहाँ पे हम सुंदरवन डेल्टा हो गए दोस्तों, यह ब्रह्मपुत्र और गंगा नदी बंद। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों 25 नंबर क्वेश्चन, विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है दोस्तों? विश्व की जो सबसे बड़ी झील है दोस्तों, ऑप्शन दिया गया है कैप्शन सागर, बैकाल झील, सुपीरियल झील, टिक्काका। तो दोस्तों यहाँ पे कोई नहीं होगा, यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन होगा वह होगा ऑप्शन ए कैप्शन सागर दोस्तों। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं, भारत का प्रवेश द्वार किसे माना जाता है दोस्तों? भारत का जैसे दोस्तों गेटवे ऑफ इंडिया, इंडिया गेट जो है दोस्तों वहाँ पे है, दिल्ली में है। जो गेटवे ऑफ इंडिया है, वे मतलब जो रास्ता होता है दोस्तों, गेटवे ऑफ इंडिया जो है मुंबई में है दोस्तों, इसलिए मुंबई को ही भारत का प्रवेश द्वार माना जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन लेते हैं, विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला कौन सी है दोस्तों? यह चिली में है दोस्तों। यह कौन सी पर्वतमाला है दोस्तों? यह है एंडीज, ऑप्शन सी है दोस्तों। अगला क्वेश्चन लेते हैं हम, विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है दोस्तों? तो विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर जो है दोस्तों वह है माउंट एवरेस्ट, ऑप्शन ए दोस्तों। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं, भारत की सबसे लंबी नहर कौन सी है दोस्तों? ऑप्शन है सोन नहर, गंगा नहर, पेरियार नहर। तो दोस्तों हमारा जो ऑप्शन है वह है ऑप्शन डी, इंदिरा गांधी नहर। अगला क्वेश्चन दोस्तों, भारत का सबसे छोटा नदी द्वीप उमानंदा किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों यह जो स्थित है यह है ब्रह्मपुत्र नदी पे। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, भारत में सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है दोस्तों? भारत में सबसे लंबी सहायक नदी दोस्तों वह है यमुना नदी जो है दोस्तों हमारे प्रयाग में, गंगा यमुना यहीं पे जाके मिलती है दोस्तों, और सरस्वती जो थी वो विलुप्त हो चुकी है दोस्तों। इस समय दो नदियाँ जो है हमारे प्रयाग में यहाँ पे मिलती हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है 32 नंबर क्वेश्चन दोस्तों, भारत का पेरिस किस शहर को कहा जाता है दोस्तों? भारत का पेरिस जी दोस्तों यहाँ पे जो ऑप्शन है हमारा कानपुर, श्रीनगर, वाराणसी, जयपुर। तो दोस्तों हमारा ऑप्शन जो है वह है जयपुर को दोस्तों गुलाबी शहर के नाम से जाना भी जाता है दोस्तों, इसे पिंक सिटी। और जो दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों हम, और दोस्तों जो हवा महल स्थित है वह भी जयपुर में स्थित है दोस्तों। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं, आंसुओं का प्रवेश द्वार किसे माना जाता है दोस्तों? यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इतना खतरनाक जो ऑप्शन है, ऑप्शन ए बाव अल मंदब, ये ऑप्शन से ही समझ में आ जा रहा है दोस्तों। तो ये आंसुओं का प्रवेश द्वार इसे ही कहा जाता है दोस्तों, ऑप्शन ए हमारा है बाव अल मंदब। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों हम 34 नंबर क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा मस्जिद जामा मस्जिद है दोस्तों कोलकाता, मुंबई, वाराणसी। तो दोस्तों हमारा जो ऑप्शन है ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, दिल्ली में दोस्तों। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं, भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान है। तो दोस्तों भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान अभी हमने बताया था दोस्तों कि विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान जो है वह सहारा है, और जो है दोस्तों एशिया का जो सबसे बड़ा रेगिस्तान है वह गोबी है, और जो भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान है वो दोस्तों अभी हमने आपको बताया था कि थार होगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, भारत का सबसे बड़ा गोल गुम्बद स्थित है दोस्तों कहाँ पर है?
वह है ऑप्शन हैदराबाद, सिकंदराबाद, दिल्ली, बीजापुर। दोस्तों हमारा जो ऑप्शन है वह है बीजापुर में। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से सबसे छोटा देश है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा ऑप्शन है श्रीलंका, माले, मालदीव। दोस्तों यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन हो जाएगा वह होगा वेटिकन सिटी। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों हम, मध्यरात्रि के सूर्य का देश कहा जाता है। दोस्तों मध्यरात्रि के सूर्य का देश दोस्तों नॉर्वे को कहा जाता है, और उगते सूरज का देश दोस्तों जापान को कहा जाता है। दोस्तों यहाँ पे हमारा जो इंग्लैंड को, हालैंड को, ये दोनों ऑप्शन करे जाएंगे। दोस्तों जापान भी है, जापान बता दिए दोस्तों कि ये उगते सूरज का देश कहा जाता है दोस्तों। और जो हमारा ऑप्शन है तो ऑप्शन डी बचता है दोस्तों, नॉर्वे को कहा जाता है मध्यरात्रि के सूर्य का देश। दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं, हजार झीलों की भूमि किसे कहा जाता है। दोस्तों थाईलैंड, ब्रिटेन, जापान। ऑप्शन हमारा बन जाता है दोस्तों बी, फिनलैंड। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, उगते सूर्य का देश किसे कहा जाता है। अभी हमने आपको दोस्तों बताया कि उगते सूर्य का देश जो है जापान को कहा जाता है, और मध्यरात्रि के सूर्य का देश जो दोस्तों वो है नॉर्वे। तो यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन हो जाएगा सी। तो दोस्तों आज हमने आपको 40 क्वेश्चन के टेस्ट दिए, वो भी बहुत ही जल्दी से दोस्तों, और आप इसे अपने माइंड में क्लिक कर लीजिए। अगर आपको क्वेश्चन न समझ में आए फिर आप एक बार इसे रिवाइज कर लीजिए, ताकि आपको जो है पेपर में आने पर आप इसमें से एक भी क्वेश्चन न छोड़े, आप टिक करके आए। क्योंकि मैं चाहता हूं दोस्तों, हमारा उद्देश्य है दोस्तों, वी कैन लर्न यूट्यूब चैनल का उद्देश्य है दोस्तों कि आप ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप सिलेक्ट हों और आप अच्छे मेरिट में आए दोस्तों। तो दोस्तों हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद दोस्तों। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप लाइक ज़रूर करिए दोस्तों, और इसे अपने दोस्तों के पास भी शेयर करिए, ताकि वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सके दोस्तों। और दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।